वेलकम टू गेमर हब। 56,000 में आज हम ये ऑफ़र लगाने लगे हैं। इसके अंदर आपको Ryzen 5 2600 की बिल्ड मिलेगी, पूरा पीसी। Ryzen 5 2600 का पीसी। इसके अंदर A320 आपको मदरबोर्ड मिल जाएगा, 8 GB रैम, 128 GB SSD, 500 GB HDD, 500 वाट की पावर सप्लाई और ये डार्क फ्लैश का केस मिल जाएगा। इसके अंदर आपने जस्ट ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल करना है, वो भी आपकी डिमांड के मुताबिक आपको प्रोवाइड कर देंगे। 56,000 में आपको Ryzen 5 2600 की पूरी बिल्ड मिल जाएगी। जिस भाई को भी चाहिए जल्दी जल्दी इनबॉक्स करें और इसको बुक कर लें।